किलोमीटर हुआ होगा? अभी सर हाफ होने वाला है, 50% कवर। आगे के लिए जो पानी होगा ना वो थोड़ा सा ठंडा होगा और जो रैपिड होंगे थोड़ा से बड़े हो जाएंगे और कोल्ड, मोर कोल्ड, बहुत ठंडा होगा, ये तो कुछ भी नहीं है, लाइक फ्रीजिंग, बिल्कुल जीरो माइनस टेम्परेचर होगा उस नदी का। इसका 5-6 में चलती है और माइनस में चलेगी वो नदी। ओके, आगे वाले दोनों प्लीज गेट डाउन अगेन प्लीज। Get back guys, get back, get back, get back, get back. Okay guys, दूसरा नदी पार्वती नदी। ओके ऑल गाइस, टच एंड फील, थोड़ा टच करके देख लो पानी को। जी उधर नहीं जाएगा, मिक्स हो जाएगा सारा पानी, ये जीरो माइनस में चलेगा पानी आगे के लिए। पार्वती नदी हाँ जी हाँ जी। ये नदी एक गुरुद्वारा में पंजाबी लोग ज़्यादा गुरुद्वारा मानते हैं। डैम में पंडो डैम। Okay guys, get down please. Get down, get down, get down. हाँ जी। नहीं अभी नहीं। Get back, Sarji, get back.
एयरपोर्ट है सर, कुल्लू मनाली एयरपोर्ट।